अस्सलाम वालेकुम जी। मैं साकिब तारिक तो देखने पे हमारा यूट्यूब चैनल जी भी गुजारिश है कि सबसे पहले मैं चैनल लाइक के सब्सक्राइब करना और शुरू करें मजेदार वीडियो जी। आज संकारा ने रिव्यू देने लगे जी मेहरान कार सन 2017 मॉडल है जी। ए भी जी कंडीशन चेक करो जी, बोनट नहीं जी, बोनट जेन्युइन कंडीशन है, कोई लकीर शकीर नहीं जी, बिल्कुल अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी, बिल्कुल जेन्युइन आवाज़ है जी। ए जी जाली चेक करो जी, बंपर चेक करो जी, बंपर भी कोई टुटा हुआ नहीं जी, बिल्कुल जेन्युइन है, अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी। ए जी हैंड लाइटर चेक करो जी, ये भी अपनी ओरिजिनल है जी, कोई चेंज नहीं हुई है जी। ए जी सारे चेक करो जी। जी लेफ्ट साइड चेक करो जी, इधर भी जेन्युइन है। मोटर गार्ड लेफ्ट साइड वाला चेक करो जी, कोई टचिंग शचिंग नहीं जी, बिल्कुल जेन्युइन है, अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी। जिससे कोई ए जी इतने कलम लगने वाली जी, इतने कलम लग गई तो ओके होया सी जी। बाकी जेन्युइन है मुकम्मल जी, कोई टचिंग शचिंग नहीं जी। ए टायर की गुड्डी चेक करो जी वीवर जी, टायर भी कोई टेढ़ा शेढ़ा नहीं जी, अपनी पूरी गुड्डी आंची जी। टायर भी नवी को नहीं चढ़वाने लोड सादे रिम चला रिम को नहीं लगे हुए। ए जी डोर चेक करो जी, लेफ्ट साइड वाला डोर चेक करो जी, ये भी जी अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी, कोई जी ऐसी टचिंग शचिंग नहीं जी। चेक करो जी। ए देख जी एक हल्की जी थोड़ी खराश है, बाकी जेन्युइन है, बाकी जेन्युइन कंडीशन है जी। ये जी मिट्टी लगी हुई कोनी जी। ए जी पिछले डोर चेक करो जी, लेफ्ट साइड वाला जी, ये भी जेन्युइन है, अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी। टायर चेक करो जी, टायर की गुड्डी पूरी जी, चारे टायर चौकड़ा टायर नवा जी। ए जी पिछू भी कोई टैचिंग शैचिंग नहीं जी, इतने एक छोटी कलम लग गई तब ओके हो ऐसी जी। बाकी जेन्युइन है मुकम्मल। कैन के शन के लग गई हैं तो बिल्कुल यस हो वैसी। ए देखे के थे जी थोड़ी कलम लग वैसी, इन तो जिस तरह मॉडल है बात थोड़े कलम शलम तो नहीं। ए जी सीला चेक करो जी, ए भी जी सीले शीले भी पूरी ना अपनी ओरिजिनल सीला जी, कोई सील भी बनी हुई नहीं जी। ए जी इतों भी जेन्युइन है जी, कोई बनी शनी हुई नहीं जा। एवरीबॉडी पिछले डोर ने सीला चेक करो जी, जेन्युइन है, अपनी ओरिजिनल कंडीशन है चंदी, अपने बिल्कुल ओरिजिनल कंडीशन है चंदी। छात की कंडीशन चेक करो जी, छात भी जेन्युइन है मुकम्मल जी, कोई छाती च टचिंग नहीं जी। ए जी बंपर चेक करो बैक वाला जी, बैक वाला बंपर भी कोई नहीं त्रुटा हुआ जी। ए जी लाइट शाइट चेक करो जी, मुकम्मल जेन्युइन है गड्डी जी, कोई टचिंग नहीं जी। ए इत्थे जी इंज दाग लगा हुआ जी। ए जी चेक करो जी, ए जी सीला चेक करो जी, पिछू डिग्गी नहीं है जी, ये भी जेन्युइन है जी, कोई टचिंग नहीं जी, इस भी सील शील को नहीं बनी हुई, बिल्कुल अपनी ओरिजिनल कंडीशन है चंदी। ए जी पनवे टायर वाला एरिया चेक करो जी, इतों भी ओके कंडीशन है जी। ए भी जी राइट साइड चेक करो जी, इधर भी जेन्युइन है जी, कोई टचिंग शचिंग नहीं जी, अपनी ओरिजिनल कंडीशन है जी। ए देखो वीवर जी एक हल्का जो डेंट है, ये सुक्का डेंट निकला हुआ जी, कलम लग गई तब ओके हो ऐसी कंडीशन चेक करो जी। टायर भी बिल्कुल 0 मीटर है जी, कंपाउंड पॉलिश नाली खत्म हो वैसी। ए वीवर जी ये डोर में सीला चेक करो जी, ये भी ओके जी। ए जी छत की कंडीशन चेक करो जी, छत भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है जी। स्क्रीन फ्रंट वाली चेक करो जी, भी कोई त्रुटी हुई नहीं जी, बिल्कुल जेन्युइन है जी। मोडी शोडी चेक करो जी, फ्रंट वाले टायर की कंडीशन चेक करो जी। इंजन चेक करो जी, कुप्पे शुप्पे चेक करो जी, कुप्पे भी ओके। ए जी इंजन नंबर तो चेसिस नंबर भी ओके जी। ए जी फ्रंट वाली जी
पत्री भी ओके जी। सीले चेक करो जी, बानट नहीं है। बानट नहीं, सीले भी ओके जी। कोई चेक कर रही है जवाब ए भी जी। मीटर चेक करो जी, कोई रवास नहीं होया मीटर जी, अपनी जेन्युइन है। ये जी VX है, VXR नहीं जी, है जी बिल्कुल ओके भी जी। मोडी शोड बिल्कुल ओके जी। वीडियो अच्छी करें एंड उम्मीद है पसंद आई हो सी। अगर पसंद आवे तो मेरे चैनल लाइक ते सब्सक्राइब कर देना। मिलता जी इंशाल्लाह अगली वीडियो नाल। तब तक इतना ही जी, अल्लाह हाफिज़। आपने बहुत सारा ख्याल रखना जी। जी उम्मीद है पसंद आई हो सी वीडियो। अगर पसंद आवे तो मेरे चैनल लाइक ते सब्सक्राइब कर देना। इंशाल्लाह मिलता अगली वीडियो नाल। तब तक इतना ही जी, अल्लाह हाफिज़।